ठहराव तो उसमें था ही नहीं, रुकती थी निकल लिया करती थी। मैं कपड़े बदलते सोचता था, वो मर्द बदल लिया करती थी। इस नशे के आदि शख्स को कुछ बेजार नहीं करता, जिसको बदन की लत लग जाए फिर वो प्यार नहीं करता। वाह वाह। इस नशे के आदि शख्स को वाह सर वाह। कुछ बेजार नहीं करता, जिसको बदन की लत लग जाए फिर वो प्यार नहीं करता। उस लड़की से क्या शिकवा है, ये तो एक दस्तूर है ना। महंगी गाड़ियों वालों को कोई इनकार नहीं करता। आपसे इसलिए मोहब्बत है, मुझको पैसों की कुछ जरूरत है। गालियां स्टाइल से वो देती हुई, हाय कितनी वो खूबसूरत है। यूनिवर्सिटी में साथ हैं दोनों, वाह वाह वाह। रोज मिलने में ये सहूलत है। तुम्हारे कहने पे बदल लिया है घर अपना, हो रही है जिंदगी की शुरुआत नई। बात है बस 2-4 सालों की और एक दिन भी बीतना भारी है। आ रही है जो चल रही है सीने में, टेक्स्ट बुक के पेज अंधा कर रहे हैं। मैं इन सभी बातों में नहीं पढ़ता, मगर बहुत से लोग बस यहाँ दहेज के लिए पढ़ रहे हैं। खैर अपनी ही बातों में लग गया मैं, पूछा ही नहीं तुमसे हाल तुम्हारा। 1 साल यानी कि 365 दिन बीत गए हैं और हुआ नहीं अभी तक दीदार तुम्हारा। अभी 1 साल और बाकी है, साथ है एग्जाम्स अगले महीने से। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ, मगर डरता हूँ पेपर खाली छोड़ने से। इम्तिहान है, फैसला कुछ भी आ सकता है। मेरी एक गलती से तुम्हारा हाथ छूट सकता है, टूट सकता है वो वादा जो निभाने के लिए है। खैर ये अफवाह तो जमाने के लिए है, दीवाने के लिए है एक कमरा और एक याद। बरसों से सोई याद जो अब लग गई है, बरसों से सोई याद जो अब जग गई है। लो लग गई है मेरी सरकारी नौकरी, तुम बताओ मगर ये मेरे किस काम की है। लो लग गई है मेरी सरकारी नौकरी, तुम बताओ मगर ये मेरे किस काम की है। तुम्हारे गले में मंगलसूत्र किसी और का है, तुम्हारे हाथ में मेहंदी किसी और के नाम की है। इंतजार जब बस का नहीं था तो क्यों मुझको लगाया तैयारी में। इंतजार जब बस का नहीं था तो क्यों मुझको लगाया तैयारी में। तुम मुझे खुश नहीं देख सकते थे ना, मैं बहुत खुश था बेरोजगारी में। तुम मुझे खुश नहीं देख सकते थे ना, मैं बहुत खुश था बेरोजगारी में। खैर जो भी हुआ उसे भूलकर मैं तुम्हें खुशियों का वजीफा देता हूँ आज, और इसी वक्त मैं इस नौकरी से इस्तीफा कई दिनों से लड़े हुए थे, न मिल रहे थे न राबता था। वो जानती थी मेरे जहन में अनापरस्ती भरी हुई है, मगर वो फिर भी सता रही थी, न मुझको पागल मना रही थी। उसे पता था तड़प तड़प के तो मर मिटेगा, मगर न मुझको आवाज देगा। दोस्तों को कहा जाने वाला अलविदा हर अलविदा से मुश्किल होता है। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनकी गाली गाली नहीं लगती, जिनका गुस्सा गुस्सा नहीं लगता, जिनका मजाक बुरा नहीं लगता। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनका दर्द अपने दिल पे लेने का दिल करता है। और मेरे लिए वो एक दोस्त सिर्फ तो जैसे 2 इशार थे कि दरवाजे को दस्तक जिंदा रखती है, जैसे दिल को धक धक जिंदा रखती है। और आ जाते हैं शाम ढले कुछ दोस्त यहाँ, हम ऐसों को बैठक जिंदा रखती है। नई चीजों को घर में रखने वाले, नई चीजों को घर में रखने वाले, मैं कुछ ज्यादा पुराना हो गया क्या। तू मिला है तो मुझे याद बहुत आते हैं, वो जो कहते थे मोहब्बत में खसारा होगा। एक कुछ तो खोया उसमें भी है मेरी तरह, मैंने चाहत गवाई है तो उसमें बेहद चाहने वाला। वो मेरे सामने बैठी है रात साकिन है, निजाम दहर रुका है हयात साकिन है। क्लास रूम में वो पुरसुकून बैठी थी, क्लास रूम में वो पुरसुकून बैठी थी। मुझे लगा था कि ये कायनात साकिन है। इरशाद। मर जाऊंगा मैं चूड़ी की खन खन से मेरे दोस्त,
मर जाऊंगा मैं चूड़ी की खन खन से मेरे दोस्त, एक बार मुझे मिलने दो दुल्हन से मेरे दोस्त। अरे वाह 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 वाह। मर जाऊंगा मैं चूड़ी की खन खन से मेरे दोस्त, एक बार मुझे मिलने दो दुल्हन से मेरे दोस्त। तुम उसकी हथेली से मिटा लोगे मेरा नाम, तुम उसकी हथेली से मिटा लोगे मेरा नाम, क्या नाम मिटा पाओगे धड़कन से मेरे दोस्त। शायर से लगा रखी है एक बाप ने उम्मीद, शायर से लगा रखी है एक बाप ने उम्मीद, क्या सूट सिए जाते हैं कतरन से मेरे दोस्त। वाह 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 वाह। शायर से लगा रखी है एक बाप ने उम्मीद, क्या कहना ऋषभ, वाह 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 वाह। क्या सूट सिए जाते हैं कतरन से मेरे दोस्त। हाँ तुमको भी रास्ते खुले हैं जाओ मेरी जान, आहा। हाँ तुमको भी रास्ते खुले हैं जाओ मेरी जान, मैं खोता ही तो आया हूं बचपन से मेरे दोस्त। वाह वाह वाह। मोहब्बत के अव्वलीन दिनों में हर इंसान की जिंदगी में एक ऐसा वक्त जरूर आता है जब आपको अपने महबूब के अलावा कुछ भी नजर नहीं आता। एक ऐसा वक्त जरूर आता है जब आपकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई होती है, कोई आपको आके समझाता है कि आपका इंतखाब गलत है, आपने गलत इंसान से मोहब्बत की है, तो आप उससे लड़ने लग जाते हैं। आप इतने मदहोश होते हैं सामने वाली की मोहब्बत में कि ना आपको उसकी कोई गैब नजर आता है, ना आपको उसके अंदर कोई खामी नजर आती है। इसी हवाले से मेरा एक शेर है, अजब पट्टी बंधी होती थी आंखों पर हमारी, अजब पट्टी बंधी होती थी आंखों पर हमारी, हमें तेरे सिवा कुछ भी नजर आता नहीं था। खुली ही रह गईं आखिर वो आंखें, क्या बात है। खुली ही रह गईं आखिर वो आंखें, मेरे आने में देरी हो गई थी, मैं गुल्लक तोड़कर वापस गया जब, मैं गुल्लक तोड़कर वापस गया तो वो गुड़िया और महंगी हो गई थी। क्या बात है। कैसे तड़पे हो उसे कुछ ना बताना जरियून, अब वो आए तो उसे रो के मनाना जरियून, तो बस तेरी चाहत में पूरी दुनिया को भले आग लगाना जरियून, उसके आगे न कभी सर को उठाना जरियून। जरियून उसको दुनिया से बचाने की लगन अपनी जगह, ये तो अलग मामला है। सबसे पहले तो उसे खुद से बचाना। हमें खोकर बहुत दिन बाद समझोगे कि क्या खोया, हमें खोकर बहुत दिन बाद समझोगे कि क्या खोया, खसारे का तुम्हें फिलहाल अंदाजा नहीं। सख्ती थोड़ी लाजिम है, कहा सख्ती थोड़ी लाजिम है, पर पत्थर होना ठीक नहीं। हाँ, सख्ती थोड़ी लाजिम है पर पत्थर होना ठीक नहीं, पर पत्थर होना ठीक नहीं। हिंदू मुस्लिम ठीक है साहब, कट्टर होना ठीक नहीं। नाराज मैं था फिर भी मनाना पड़ा मुझे, ऊपर से बेवफाई का ताना पड़ा मुझे, मुंह नोच लेना बनता था उसका मगर नहीं, दांतों के नीचे होंठ दबाना पड़ा मुझे। महीनों बाद आएगा मगर हफ्ता रहेगा, मुझे जो 7 जन्मों तक भी याद आता रहेगा। मोहब्बत से तो रुक जाऊंगा तेरे रोकने पर, मगर जो जिंदगी भर जहन में चलता रहेगा। मैं अब की मर्तबा देखूंगा इस शिद्दत से तुझको, मेरी आंखें रहेंगी या तेरा बुरका रहेगा। तेरी भूल है तेरे इरादों में, वो रद्दो बदल नहीं कर सकता। कोई ऐसा मसला है ही नहीं जिसे मुजदम हल नहीं कर सकता। जज्बात में आकर मुझसे ऐसा वैसा कुछ मत कह देना, मैं वो नहीं हूँ जो तुम्हारी कही बातों पे अमल नहीं कर सकता। बहुत अच्छे। ठहराव तो उसमें था ही नहीं, रुकती थी निकल लिया करती थी, मैं कपड़े बदलते सोचता था वो मर्द बदल लिया करती थी। प्यार करूं तेरे मिलने पे अब मिलेगा क्या, अब मिलेगा क्या, अंधा तस्वीर का करेगा क्या, भर रहा है जो होटलों के बिल, वो तेरी मांग भी भरेगा क्या। अपने रिश्ते को कोई नाम तो दे, अपने रिश्ते को कोई नाम तो दे, बहुत सुंदर। तेरा बेटा मुझे कहेगा क्या। पहले इस दिल पे बहुत काम किया जाता है, फिर तसल्ली से हमें धोखा दिया जाता है।
और जिस वक्त मैं खामोश रहा करता था, तुमको लगता था कि बस तुमको सुना जाता है। अपने जज्बात पे काबू भी कहाँ मुमकिन है, इसलिए तुमसे बहुत दूर रहा जाता है। शिद्दत दर्द से बेहोश भी हो जाऊं अगर, होश में लाके मेरा जख्म सिया जाता है। अपनी खुशबू को वो महदूद नहीं रख सकते और फिर मुझको गुनहगार कहा जाता है। तुम तो हर वक्त मोहब्बत में पड़े रहते हो, यार करने का कोई काम किया जाता है। दोस्तों को कहा जाने वाला अलविदा हर अलविदा से मुश्किल होता है। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनकी गाली गाली नहीं लगती, जिनका गुस्सा गुस्सा नहीं लगता, जिनका मजाक बुरा नहीं लगता। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनका दर्द अपने दिल पे लेने का दिल करता है। और मेरे लिए वो एक दोस्त सिर्फ तो जैसे दो इशार थे कि दरवाजे को दस्तक जिंदा रखती है, जैसे दिल को धक धक जिंदा रखती है। और आ जाते हैं शाम ढले कुछ दोस्त यहाँ, हम ऐसों को बैठक जिंदा रखती है। कैसे खदशात से बस्ता मेरा भर जाता था, उसकी छुट्टी की जब अफवाह मिला करती कि कैसे कैसों को हमरास करती है, अपने लोगों को नाराज करती है। तेरे बाद हमने जाना है, तेरे बाद हमने जाना है, गाड़ी टिक टिक की आवाज कर दी भाई। चाहने वाले तेरे हजार होंगे, कहाँ सारे तेरे वफादार होंगे। कुछ जान लेने वाले मिलेंगे, कुछ तेरे जान निसार होंगे। अनापरस्तों से पाला पड़ेगा, चेहरे मगर खाकसार होंगे। देखना दुश्मन की पहली सफ, सामने तेरे यार होंगे। बला की धूप हो या फिर पवन समझती है, वो तेरे बादलों का नीलापन समझती है। सर शेर आपके लिए बतौर खास, सिखाना पड़ती नहीं लम्स की तमीज इसे, हवा के रुख को कली फितरतन समझती है। हवा के रुख को कली फितरतन समझती है। हवा के रुख को कली फितरतन समझती है। वो एक निगाह जिसे सारी दुनिया जंगल है, वो एक कमान जो सबको हिरन समझती है। कहाँ कहाँ पे बहारों का रूप धारना है, वो मौसमों की पली गुल बदन समझती है। और इसे बताओ सफेद और सुर्ख की हुर्मत, मेरे गुलाब को दुनिया समन समझती है। तमाम उम्र किसी अजनबी की बाहों में, ये पगड़ियों का धर्म एक दुल्हन समझती है। ये पगड़ियों का धर्म एक दुल्हन समझती है। वाह वाह। वो किसी ने कहा था कि उस दोस्त को कभी मत भूलना जो तुम्हें तो घर तक पहुंचाता था और उसके बाद वो अकेला चला जाता था। वो जैसे सरफराज आरिश का एक शेर था कि उंगली पे गिन रहा हूं सभी दोस्तों के नाम, लेकिन तुम्हारे नाम पे हम गिन रहा हूं मैं। इस मोहब्बत से मुझे उसने कहा इश्क करो, आए हाय। इस मोहब्बत से मुझे उसने कहा इश्क करो, दिल मेरा हार गया बोल उठा इश्क करो। अरे वाह। इस मोहब्बत से मुझे उसने कहा इश्क करो, दिल मेरा हार गया बोल उठा इश्क करो। रोग तन्हाई के इस उम्र में बेहतर नहीं है, रोग तन्हाई के इस उम्र में बेहतर नहीं है। कब तलक दोगे जवानी को सजा इश्क करो, इश्क करो। कब तलक राह तकोगे किसी हरजाई की, वाह। कब तलक राह तकोगे किसी हरजाई की, दिल की इसमें ही भलाई है नया इश्क करो। इश्क फिर इश्क है सब लोग ही करते हैं यहाँ, इश्क फिर इश्क है सब लोग ही करते हैं यहाँ। तुम मगर खास हो तो सबसे जुदा इश्क करो। सर पकड़ते हैं बिलखते हैं तड़पते हैं अभी, सर पकड़ते हैं बिलखते हैं तड़पते हैं अभी, तो कोई आपसे कहकर गया था इश्क करो। दुनिया के सभी काम तो फूलों ने किए हैं, हर काम नहीं करता है खंजर उसे कहना। बहाना करके वो बिछड़ा था मुझसे, या दूजा वाकई अच्छा था मुझसे।
उसे जब जब जमाना तंग करता वो सबको छोड़कर लड़ता था मुझसे। दौलत की वजह से कई लड़कियां गलत घरों में चली गईं और हुस्न की वजह से कई मर्दों ने गलत इंतखाब किया। अहमद मुश्ताक साहब के 2 अशार हैं कि सब रंग आवाज़ों में थे, सब फूल दरवाज़ों में थे। एक शहर देखा था कभी, इस शहर की क्या बात थी। कुछ तुम कहो, तुमने कहाँ, कैसे गुजारे रोज़ो शब। अपने न मिलने का सबब तो गर्दिश हालात थी। जिंदगी की अजब कहानी है, हमने दर दर की खाक जानी है। और जख्म भरने लगे तो याद आया, ये तेरी आखिरी निशानी है। और कुछ देर मेरा जीना लगा रहने दे, अपने सीने से मेरा सीना लगा रहने दे। और तेरी पायल की छमा छम से है रक्शे हस्ती, मुतरिबा मुतरिबा साजीना लगा रहने दे। बहुत आला। और उम्र भर खुद से झगड़ना है तुझे खोने पर, मेरे कमरे में एक आईना लगा रहने दोबारा पढ़िएगा। उम्र भर खुद से झगड़ना है तुझे खोने पर, मेरे कमरे में एक आईना लगा रहने दे। मैंने तखमीना लगाया है कि तू मेरा है, तू नहीं भी है तो तखमीना लगा रहने दे। तू नहीं भी है तो तखमीना आईने वाला दोबारा पढ़िएगा, दोबारा पढ़िएगा। उम्र भर खुद से झगड़ना है तुझे खोने पर, मेरे कमरे में एक आईना लगा रहने दे। यार बहुत चौथी दफा मत। वो किसी ने कहा था कि उस दोस्त को कभी मत भूलना जो तुम्हें तो घर तक पहुंचाता था और उसके बाद वो अकेला चला जाता था। वो जैसे सरफराज आरिश का एक शेर था कि उंगली पे गिन रहा हूं सभी दोस्तों के नाम, लेकिन तुम्हारे नाम पे हम गिन रहा हूं मैं। जो इल्म मोहब्बत वफा दे गया है, जो इल्म मोहब्बत वफा दे गया है, वो माशूका मुझको बना ले गया है। जो इल्म मोहब्बत वफा दे गया है, वो माशूका मुझको बना ले गया है। मुझे मिलना है उसके घर वालों से अब, मुझे मिलना है उसके घर वालों से अब, मुझे देखना है वो किस पे गया है। तुम्हारी बातों से दिल दुख गया मगर फिर भी, तुम्हारी बातों से दिल दुख गया मगर फिर भी, हमारा हौसला देखो कि प्यार कर रहे हैं। कविता यह है कि बूढ़ी हुई बुआ पर हर सावन मई के आ जाती। वाह। ये बूढ़ी हुई बुआ पर हर सावन मई के आ जाती हैं। कितना सुंदर है। बापू के संग विदा हो गए सब अधिकार दुआरे के। हाय हाय। बापू के संग विदा हो गए सब अधिकार दुआरे के, आंगन चौखट और कोठरी चली गई अम्मा लेके। क्या बात। और सूखे हुए ताल से जाकर जाने क्या क्या बतियाती हैं। सूखे हुए ताल से जाकर जाने क्या क्या बतियाती हैं। बूढ़ी हुई बुआ पर हर सावन मई के आ जाती है। और कविता सुनना कि आंखों में मोतिया बिंद है, आंखों में मोतिया बिंद है, जाने कैसा धुआं मचा। बचपन में जो नीम खड़ा था अब बस केवल ठूंठ बचा। बचपन में जो नीम खड़ा था अब बस केवल ठूंठ बचा, उसी ठूंठ के नीचे रुक कर कुछ भूला बिसरा गाती हैं। बूढ़ी हुई बुआ पर हर सावन मई के आ जाती है। और कहते हैं कि ये पंक्ति सुनना कि हर पीपल बरगद गलियारे से बचपन का नाता है। ये पंक्ति सुनना कितना दर्द है इसमें। कहते हैं कि हर पीपल बरगद गलियारे से बचपन का नाता है, खुद ही चलकर आ जाती हैं कोई नहीं बुलाता है। खुद ही चलकर आ जाती हैं कोई नहीं बुलाता है। और जाते समय जरा से चावल हर घर में बिखरा आती हैं। बूढ़ी हुई बुआ पर हर सावन में के आ जाती। कितना बढ़िया है। कितना कि तुझसे दूर होकर भी उस दूरी का एहसास नहीं था, तेरी तस्वीर से ज्यादा और कुछ मेरे पास नहीं था। थी बहुत सी बातें कहने को, एक दिल ही तो था मेरे पास रहने को। वो दिल जो एक बार टूटा तो फिर कभी जोड़ नहीं पाए। तुमने तो तोड़ दिए वादे वो सारे, ना जाने हम ही क्यों तुम्हें आज तक छोड़ नहीं पाए। तुम मुझे आजाद भी करो तो शायद तुम्हारी बंदिश से मैं कभी छूट नहीं पाऊंगा। कोई कितनी भी कोशिश करे तोड़ने की, शायद तुम्हारे अलावा और किसी से मैं इतना टूट नहीं पाऊंगा। और खुदा ने जो किया वो मेल था शायद,
कि खुदा ने जो किया वो मेल था शायद, मेल था शायद, मेरी तरफ से मोहब्बत, तुम्हारी तरफ से वो खेल था शायद। दोस्तों एक नज्म है, वो एक वक्त हुआ करता था, गलियों में खामोशी थी, हर समत बड़ा अंधेरा था, हर बोलने वाला दोषी था, दिए रोशनी खोते थे, हर डाली पर कौवे थे, हर लिखने पढ़ने वाले को आवाज़ दबानी पड़ती थी, घर से निकलने से पहले भी घड़ी देखनी पड़ती थी। उस डर की काली रातों की भोर नजर नहीं आती थी, किंतु बसंती चोले की आवाज प्रबल हो जाती थी। बहते जल का दरिया थी, जो याद रहा वो किस्सा थी, तुमने ठीक से देखा नहीं था, कलम जंग का हिस्सा थी। हमने कब चाहा कि वो शख्स हमारा हो जाए, इतना दिख जाए कि आंखों का गुजारा हो जाए। तुमको लगता है कि तुम जीत गए हो मुझसे, है यही बात तो फिर खेल दोबारा हो जाए। हाँ जी भाई। ओहो, ये वही पीड़ित आशिक बोला जिसकी प्रेमिका उससे कह चुकी है देखो राज पापा नहीं मानेंगे। हाँ, तो इसी पीड़ित आशिक की तरफ से कहना चाहता हूँ कि सब कुछ बताया जाए तो अच्छा रहेगा, अब कुछ ना छुपाया जाए तो अच्छा रहेगा। अदालत सजी है तेरे मोहल्ले में तो कोई गिला नहीं, गवाह मेरे मोहल्ले से बुलाया जाए। ये इश्क, ये खुलूस, ये जज्बात छोड़ दो, लाजिम है मेरा डूबना, अब हाथ छोड़ दो। तुम कब तलक उठाओगे दुख दर्द मेरे साथ, ऐसा करो कि तुम भी मेरा साथ छोड़ दो। तुम चाहते हो गर ये ताल्लुक बना रहे, जिस बात से हो बरहमी वो बात छोड़ दो। मैंने भी जो मिला है वो तस्लीम कर लिया, तुम भी नसीब से ये शिकायत छोड़। मैंने भी तुमको खोने के सब गम भुला दिए, तुम भी खुदारा आप सभी सदमात छोड़ दो। तारिक मैं उनकी बात का क्या जवाब दूं, वो कह रहे हैं मुझसे खराबात छोड़। तारिक रामपुरी साहब। जब तेरे वास्ते घर छोड़ दिया जाता है, दर बदर होने का डर छोड़ दिया जाता है। हम तो वो हैं कि जिन्हें मिसले तमन्नाए ज़ियां देखकर एक नजर छोड़ दिया जाता है। सुनो, ऐसा एक स्टोरी है, मतलब एक मुकालमाती ऐसे समझ लेना इसमें। सुनो ऐ शाहजादी, तुम्हें कुछ मैं बताता हूँ, मोहब्बत कैसे होती है तुम्हें ये मैं सिखाता हूँ। अगर समझो तो सिखलाऊं, मोहब्बत तुमको बतलाऊं। मोहब्बत ये नहीं होती कि पहले रंग को देखो, किसी की नस्ल को देखो। मोहब्बत तो मोहब्बत है। मोहब्बत वो जो नाजों में पली एक शाहजादी को अचानक से ही हो जाए। मोहब्बत वो जो नाजों में पली एक शाहजादी को अचानक से ही हो जाए, मगर जिससे ये हो जाए। किसी भी वो रियासत का न गोरा हो न शहजादा, वो बद्दू हो वो काला हो, जो गुर्बत का भी मारा हो, वो जिसके पास खाने को न खाना हो न पैसा हो, वो जिसके पास पहनने को फकत बस एक कुर्ता हो। वो एक कुर्ता भी हर्जा से फटा सा हो, पुराना सा, जो दीवाना सा फिरता हो, मोहब्बत को तरसता हो। वो जिसके जिस्म से बढ़कर तुम्हारा इत्र महंगा हो, वो जिसके जिस्म से बढ़कर तुम्हारा इत्र महंगा हो। अगर ऐसे किसी इंसान से दिलचस्पी हो तुमको तो समझ जाना है शहजादी, इनायत हो गई तुम पर, मोहब्बत हो गई। मोहब्बत का सबसे खूबसूरत गम पता क्या है? याद। ये तकदीर का वो वाहिद तोहफा है जो बगैर मांगे मिल जाता है। वो दो अशार थे कि पलट कर आ तो सकता हूँ मैं, लेकिन किसी की याद ने रोका हुआ है। तुम्हारे वादे झूठे हो गए हैं, खुदा के नाम पे धोखा हुआ है। मोहब्बत में सबसे बड़ी कुर्बानी अनाग की होती है, जो मैंने तुम्हारे सर से वार कर फेंक दी। मैं मोहब्बत की दलील देते हुए थक गया,
लेकिन तुमने बड़ी बेरहमी से जज्बों का दिल तोड़ा और मैं लैला और कैस के किस्से में कैस की तरह तुम्हारे कूचे से धुतकार दिया गया। लेकिन अब कैस की तरह मैं भी यही कहूंगा कि जा अब लौट कर नहीं आता, अब तू ही मुझे ढूंढ। अब मेरे नाम से तुम्हारे मोबाइल पर कभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा और ना ही कभी मेरे कॉल से तुम्हारे फोन की स्क्रीन चमकेगी। वो जैसे मीसम अली आगा का एक शेर था कि मेरी आवाज को तरसेगी समात तेरी, उम्र भर तुझको मेरी कॉल नहीं आएगी। मोहब्बत में बुजुर्गों को भी पीछे छोड़ आई तू, मोहब्बत में बुजुर्गों को भी पीछे छोड़ आई तू, हमारी सादगी थी हम तुझे कमसिन समझते थे। तो लिखा था मैंने कि लोग अंदर जाते हैं बारिश में, मैं निकल जाता हूँ बाहर। लोग अंदर जाते हैं बारिश में, मैं निकल जाता हूँ बाहर। मैं नहीं जानता ये बारिशों से है या उनसे है प्यार। तस्वीरें भेजता था उन बूंदों की जो मेरी खिड़कियों पर आती थी, जिन्हें देखकर तुम मन मन मुस्कुराती थी, और कैसे वो एक बूंद जीत कर हमारी खुशी का हिस्सा बन जाती थी। तस्वीरें तो नहीं मगर अब यादें हैं उन रातों की, जब बूंदें खिड़कियों पर नहीं गालों पर आई थी। उसने भी फिर वैसे ही दौड़ लगाई थी जनाब, बारिश तो उस रात भी आई थी, बस फर्क इतना है वो रातें हमने अकेले बिताई थी। दगा देते हुए एक पल खुदा से डर गए होते, वफा अच्छा करम है काश तुम भी कर गए होते। वो तो मैं हूँ मेरे यारा जो हंसता हूँ जमाने में, मुझे बख्शी हुई तकलीफ में तुम मर गए होते। एक शाम याद आ गया, गजाल देखकर वो खुश खराम याद आ गया। बुला दिया था जिसको एक शाम याद आ गया, गजाल देखकर वो खुश खराम याद आ गया। खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर, खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर वो शक्ल याद आ गई, वो नाम याद आ। कि बुरा है नशा पर मजेदार भी है, बुरा है नशा पर मजेदार भी है, मुझे उस पे गुस्सा है पर प्यार भी है। कि बुरा है नशा पर मजेदार भी है, मुझे उस पे गुस्सा है पर प्यार भी है। ले क्या फैसला साथ रखे ना रखे, हंसी है बहुत पर वो गद्दार भी है। बिछड़ के मुझसे शबो रोज मर रहा होगा, नहीं वो नया इश्क कर रहा है। हमारे प्यार की तौहीन करने वाला शख्स किसी की जिंदगी में रंग भर रहा है। के आंखें खुशी से सोई नहीं, मेरे दुख का इलाज कोई नहीं, खूब बातें करूंगा उससे मैं, खूब बातें करूंगा उससे मैं, मेरे कमरे में आज कोई नहीं। आज मैं जो शेर आप लोगों को सुनाने लगा हूँ, जिस गजल से कुछ अशार सुनाने लगा हूँ, वो गजल सुन के आप सब लोगों को आपका गुज़श्ता याद आने वाला है। और मैं दावे से ये बात कह सकता हूँ कि आप सब लोग रिलेट करेंगे इन अशार से। अशार सुनिए, मतलब है कि बिल्कुल ताज़ा शेर सुनाने लगा हूँ, तवज्जो आप सब लोगों की चाहिए। अजीब उन दिनों मुझ पर खुमार होता था, किसी बदन पे मेरा इख्तियार होता था, बड़े सुकून से तब रात दिन गुजरते थे, तू मेरे वास्ते जब बेकरार होता था, हम अपना आप कहीं रख के भूल आते थे, हमारे सर पे जमाने का बार होता था, हसीन उतनी नहीं थी तू जितनी लगती थी, हमारे इश्क का तुझ पर निखार होता था, और अब तो खैर मुझे याद भी नहीं है तू, और अब तो खैर मुझे याद भी नहीं है तू, जमाना था कि मैं तुझ पर निसार होता था। मेरे आंसू नहीं थम रहे कि वो मुझसे जुदा हो गया, और तुम कह रहे हो कि छोड़ो अब ऐसा भी क्या हो गया। मेरे आंसू नहीं थम रहे कि वो मुझसे जुदा हो गया, और तुम कह रहे हो कि छोड़ो अब ऐसा भी क्या हो गया। मैं कदूं में मेरी लाइनें पढ़ते फिरते हैं लोग, मैंने जो कुछ भी पीकर कहा फलसफा हो गया। कि दीमक की तरह एक बात अंदर से खा रही है, ऐसा भी क्या हुआ है जो गम में जवानी जा रही है। जिसका हाथ पकड़कर दुनिया बदलनी चाहिए थी,
दुनिया तो बदल गई पर इन हाथों में तन्हाई थी। जख्म बढ़ने पर हमने इलाज नहीं मांगा, ये हाथ ही कटवाया है। बर्बादी का समय हमने बड़े सुकून से बिताया है। माँ बाप की आंखों में डर देखा है। मैंने माँ बाप की आंखों में डर देखा है। क्या तूने रांझे का घर देखा है? खुदा तुम्हें ऐसे शख्स से नवाजे जो दुनिया की हर रौनक देख सकता हो, लेकिन तुम्हारी आंखों में बुझती हुई मोहब्बत की शमें उसे दिखाई ना दे। वो आसमान पर मौजूद सितारों को तो गिन सकता हो, लेकिन तुम्हारी आंखों में टूटते हुए ख्वाबों की तादाद उसे मालूम ना हो। वो तुम्हारी आंखों में छुपी हुई मोहब्बत, तुम्हारी आंखों में छुपी हुई वफा न देख सके। वो हर रंग में फर्क कर ले, लेकिन तुम्हारी मोहब्बत का रंग कभी उस पर बावर ना हो। और तुम टूट के चीखो, तड़पो और मुझे पुकारो, और मैं तुम्हें आने ही वाला था। मैं उसको अपनी दुनिया दिखाने ही वाला था। जो मेरी तकदीर में आने ही वाला था, मैं उसको अपनी दुनिया दिखाने ही वाला था। उसने जाने में बस थोड़ी जल्दी कर दी, उसने जाने में बस थोड़ी जल्दी कर दी, वरना मैं तो उसको मनाने ही वाला था। कि रात की चांदनी मोहब्बत है, जैसे तेरी मेरी मोहब्बत है। सारे आशिक सभी से कहते हैं, सारे आशिक सभी से कहते हैं, तू मेरी आखिरी मोहब्बत है। अपनी हड्डी गला गलाकर घर में राशन देता है। अरे बाप रे, अरे बाप रे। तुम कहते हो बाप तुम्हारा केवल भाषण देता है। अरे यार, अरे क्या कह रहे? किस्मत वाले होते हैं वो जिनकी लाइफ ऐसी हो। बाप फौज में हो तो जीवन का अनुशासन देता है। वाह वाह। किस्मत पर निर्भर मत करना, मैंने मेरे बाप से सीखा। हर मुश्किल में मेहनत करना, मैंने मेरे बाप से सीखा। पापा मम्मी से डरते थे और दुनिया पापा से। पापा मम्मी से डरते थे और दुनिया पापा से। हर औरत की इज्जत करना, मैंने मेरे बाप से सीखा। क्या बात है। वो कितनी दूर से पत्थर उठा के लाया था। मैं सर को पेश न करता तो और क्या करता। जितने भी यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाले और हॉस्टल्स में रहने वाले स्टूडेंट्स हैं, वो सारे एक दफा मतवज्जे हों। मैं आप सबको एक नज़म सुनाना चाहता हूँ, और मैं दावे से ये बात कह सकता हूँ कि आप सब लोग जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इस नज़म से रिलेट कर सकेंगे। एक स्टोरी है जिसको मैंने, एक कपल की स्टोरी है जिसको मैंने एक नज़म की शक्ल दी है। नज़म का उन्वान है तुम्हें मैं याद आऊंगा। तुम्हें मैं याद आऊंगा, जरा सी देर रुक जाओ। अभी तो सर्द मौसम है, ये मौसम गर्म भी होगा। तुम्हारा दिल जो पत्थर है, अभी ये नर्म भी होगा। अभी सर पर तुम्हारे ये अना भरपूर तारी है। अभी दुनिया की रंगीनी में तुम मशगूल हो जाना। अभी तुमको मोहब्बत ये मेरी बेआब लगती है। अभी दुनिया की रंगीनी तुम्हें शादाब लगती है। अभी यूनिवर्सिटी के किसी कैफे में बैठी तुम किसी के साथ घुल मिल के मुझे भी भूल बैठी हो। मेरी चाहत मेरी उल्फत सभी कुछ भूल बैठी हो। मगर तुम याद रखना कि तुम्हें मैं याद आऊंगा कि जब दुनिया का ये नशा तुम्हारे सर से उतरेगा, मगर तब कुछ नहीं होगा। ये मुमकिन है कि मुस्तकबिल में पछतावा ना हो तुमको, मगर इतना यकीन है कि तुम्हें मैं याद आऊंगा। वो सुबह उठते ही तुम जब किसी को टेक्स्ट भेजोगी, या फिर जब हॉस्टल की डाइनिंग टेबल पे बैठोगी, या फिर जब शाम की चाय किसी के साथ पियोगी, या फिर जब हॉस्टल की बालकोनी में खड़े होकर किसी से फोन पर गपशप लगाओगी, या फिर तुम जब डिनर करके कोई शय मीठी खाओगी, या फिर तुम रात आधी में किसी की कॉल से एकदम अचानक जाग जाओगी। हवा का लम्स जब मानूस सी खुशबू को लाएगा, या तुमको जब सफर में कोई अपने हाथ से बिस्किट खिलाएगा। तुम्हें मैं याद आऊंगा, जरा सी देर रुक जाओ। तुम्हें मैं याद आऊंगा। थोड़े बहुत खराब हैं, बदनाम थोड़ी हैं, ये हमारी आंखें हैं, जाम थोड़ी हैं। तेरे इशारों पे नाचेंगे ये बहम है तेरा, हम तेरे आशिक हैं, मेरी जान गुलाम थोड़ी है। दो चार बातें वो लोग भी सुना कर गए हमको, जिनकी कमीजों पर अपना गिरेबान था ही नहीं। इतने पारसाओं में दम न घुटता तो और क्या होता। जो भी मिला फरिश्ता मिला, इंसान था ही नहीं। शक्ला तो पढ़ने में मुझे उस दिन का इंतजार है कि जब मेरा हमसफर मुझसे पूछेगा कि तुमने इतनी मोहब्बत करना कहां से सीखा, और तब मेरे जहन में मेरी पहली मोहब्बत यानी तुम्हारा नाम आएगा, और तब मैं मुस्कुराने के अलावा कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। जैसे अफकार अलवी का एक शेर था कि इसी जुनून में किसी और को भी खोना पड़ा,
किसी को चूम रहे थे किसी का नाम लिए। पिता के कहने से लड़की ने घर बसा लिया पर पिता के कहने से लड़की ने घर बसा लिया पर माँ इस कहानी में लड़के के साथ क्या हुआ था? और मैडम ने जैसा कहा था कि लड़कियां 5 के साथ नहीं होती, तो मैडम अगर लड़कियां 5 के साथ नहीं होती तो इस हॉल में आज 2 लड़कियां और 20 लड़के ना होते। कि पूरी बनकर आना तुम, आधा बनकर मत आना। हाँ, पार्वती बन सकती हो पर राधा बनकर मत आना। क्या बात है, क्या बात है। पर अब लास्ट जहाँ तक कोई साथ नहीं देता वहाँ पे कि हाँ जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, हाँ जब तुम बूढ़ी हो जाओगी बच्चे तुम्हारे दांत ना होंगे। ये आज तुम्हारे पास खड़े जो उस वक्त तुम्हारे साथ ना होंगे। मैं तब भी तेरे पास मिलूंगा, तेरे बालों को सुलझाऊंगा। हाँ जब तुम मुझसे पूछोगी फिर तुम्हें खूबसूरत बताऊंगा। क्या बात है? यही दिल होगा उस वक्त भी, यही डायरी होगी, तेरा मुस्कुराता चेहरा होगा और मेरी शायरी। क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे नो भाई, बहुत अच्छे। हिजरनामा से कुछ लाइन सी कि मेरी मैयत पर आंसू बहाकर मुझे बेबस मत करना, क्योंकि उस वक्त मेरे पास तुम्हारे आंसू साफ करने के लिए हाथ नहीं होंगे। वो जैसे राजा मेहदी अली खान के गीत अगर मुझसे मोहब्बत है से एक बंद था कि इन आंखों में ना मुझको कभी आंसू नजर आए, सदा हंसती रही आंखें, सदा ये होंठ मुस्काएं, मुझे अपनी सभी आहें, सभी दर्दो अलम दे दो, अगर मुझसे मोहब्बत है मुझे तुम अपने गम दे दो। धूप की बर्फ के तोदों को सलामी होती, तेरी ख्वाहिश भी कहीं ख्वाहिशे फानी होती। मेरा पिंदार मेरे अश्कों में बह जाना था, चादरे अब्र अगर तूने न तानी होती। कद में छोटा निकल आया मेरा दुश्मन आसिफ, झुकना पड़ जाता अगर हार न मानी होती। मैं पागल होने तक फकत तुम्हारा हूँ और तुम्हें पाने की भरपूर कोशिशें करूंगा, और उसके बाद तुम भी लोगों के साथ मिलकर मुझे पत्थर मारना। यानी तरतीबे करम का भी सलीका था उसे, उसने पत्थर भी उठाया मुझे पागल करके। माथे की सिलवटें करो बिस्तर पे मुंतकिल। यार मिसरे का ही जवाब नहीं, वाह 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 वाह। माथे की सिलवटें करो बिस्तर पे मुंतकिल, इन मसलों का और कोई हल नहीं रहा। क्या कहने, बहुत अच्छे यार, वाह वाह। जिंदगी की अजब कहानी है, हमने दर दर की खाक जानी है, और जख्म भरने लगे तो याद आया ये तेरी आखिरी निशानी है। मेरे हिस्से में तू पहले ही बटा हुआ आया है, इतने थोड़े से मयस्सर पे कफायत कैसी? तुमने बेकार ही तकल्लुफ किया कहने में, वरना नफरत तो नफरत है, निहायत कैसी? देखा जाए तो सवेरा हो सकता है। क्या बात है। एक और आखिरी फेरा हो सकता है। एक और आखिरी फेरा हो सकता है। आशिक मोहब्बत में कितने चूतिया हो जाते हैं। आशिक मोहब्बत में कितने चूतिया हो जाते हैं। मुझे आज भी लगता है वो शख्स मेरा हो सकता है। क्या बात है।